أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بيش بہادر درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی اقدس ترین ذات پر اور آپ کی آل پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں بچوں؟ آپ خیریت سے ہیں؟ سب ٹھیک ہیں؟ اچھا جی، آج ہم آپ کو جو ہے ماڈرن کیلیگرافی میں ایبسٹریکٹ آرٹ جو ہے، یا ماڈرن جو آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے یہ راؤنڈس میں کیلیگرافی ہوئی ہوئی ہوتی ہے، اس کا لکھنے کا طریقہ جو ہے وہ شیئر کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ہمارے پاس کلر پیلٹ کون سی ہے، اس میں کتنے شیڈز ہیں، اور کتنے برشز کے ساتھ ہم اس کی کیلیگرافی کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیے ہم کرتے ہیں جناب شروع ماڈرن کیلیگرافی کو۔ اچھا جی، اچھا شروع کرتے ہیں ہم۔ اس میں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو پینٹنگ ہے میرے پاس جس پہ میں یہ ماڈرن کیلیگرافی کر رہا ہوں، اس پہ اس کا جو سائز ہے نا، یہ ہے 30 انچ بائی 30 انچ، یعنی 2.5 فٹ۔ ٹھیک ہے، آپ نے کائنڈلی مجھے اس کے بارے میں پوچھنا نہیں ہے کہ سر کیا سائز ہے پینٹنگ کا، اور اس میں آپ نے کون سا برش یوز کیا ہے، کیونکہ برش میرے پاس بے نمبر ہی ہے، یعنی اس کا کوئی نمبر نہیں ہے، اور میں آپ کو جناب اللہ آپ کا بھلا کرے۔ سر ریڈیس کا سائز کیا ہے؟ یہ جو ریڈیس ہے یہ میں نے ان کو میئر کر لیتے ہیں، ویسے تو کوئی سائز نہیں تھا۔ اب بیٹا دکھائیے ذرا آپ مجھے اسکیل۔ جی سر، میں آپ کو اس کا میرے خیال سے جو ریڈیس سائز ہے تقریباً 7 انچ چھوٹا والا ریڈیس ہے، اور جناب دے دیے اسکیل۔ جی سر، اور جناب اللہ آپ کا بھلا کرے ہم اس دوران جاری رکھتے ہیں۔ اچھا، اس میں اس کیلیگرافی میں جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ نے نیگیٹو اسپیس جو ہے وہ فل کرنی ہوتی ہے۔ اچھا جی، جی یہ تقریباً 7 انچ ہے، اور یہ جو ریڈیس ہے تقریباً 9 انچ ہے۔ ٹھیک ہے، 9.25 انچ ہے، ویسے 9 بھی آپ اسے گن لیجیے۔ ٹھیک ہے جناب، اب ہم اس پہ، اچھا یہ ذہن میں رکھیے کہ ابھی میں نے اس پہ بلیک واش چڑھانے ہیں تھوڑے تھوڑے نا۔ ٹھیک ہے، آگے چل کے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ میرے پاس کتنے برشز ہیں، اور میری کلر پیلٹ کیسی ہے، اور میں جناب اس میں یہ کیا لکھ رہا ہوں۔ لکھ تو خیر کچھ نہیں رہا، وہ میں حروف تہجی ہے وہ ہی لکھ رہا ہوں۔ بیک گراؤنڈ میں میں نے اورنج اور پرپل سے یہ بیک گراؤنڈ بنائی ہے۔ ٹھیک ہے جناب، اچھا اس میں میں نے، آپ نے ایک میں نے امیزنگ طریقہ جو آپ کو بتانا ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ دوسروں سے تھوڑی مختلف پیلٹ ہوگی انشاءاللہ باری تعالی۔ اس کے لیے آپ نے دو کام ضرور کرنے ہیں کہ آپ کے پاس کلر جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ سے کھلے ہوئے ہو۔ ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا، اپنی پیلٹ دکھاؤں گا، آپ فکر نہ کریں انشاءاللہ، مگر اس دوران آپ نے جناب اللہ آپ کا بھلا کرے آمین۔ یہ دیکھیے، آپ کو، اچھا اس پہ میں نے گولڈ لیف لگایا ہوا ہے، اور گولڈ لیف کے ساتھ میری پینٹنگ جو ہے وہ میں اس کو تیار کروں، اور جو اللہ کا اس پہ مبارک لکھا ہوا ہے میں نے خط کوفی بارڈر میں، یہ ہے یا حفیظو، حفاظت کرنے والے۔ ٹھیک ہے، اور
आपने ये जहन में रखना है कि इस वक्त दोपहर का टाइम है और जनाब बने हमारे होम मिनिस्टर के पीछे हमारे जो काम करने वाले हैं या जो बच्चे यानी आई मीन खवातीन जो हैं वो अल्लाह आपका भला करे, उनमें जो गुफ्तगू है वो चल रही है और थोड़ी थोड़ी शायद आपको सुनाई भी दे रही हो, लेकिन खैर मैंने उन्हें समझाया तो था मगर वो माशाल्लाह अगर हमने होम मिनिस्टर को समझा लिया तो समझ ले फिर सारी दुनिया हमारी शागिर्द होगी, जो हो नहीं सकता सर। ठीक है, इसलिए आप कहीं ना कहीं तो आपके जो है ना हेड्स अप हो ही जाते हैं ना, तो लेकिन खैर गिव अप नहीं करता मैं, लेकिन उत्थे जाके मैं फाइनल ज़्यादा दलेर भी नहीं बन रहा, ऐसी रेंज रखना कि मैं बड़ा वड्डा तो अरस्तू हाँ, बस मैं ठीक हाँ, लेकिन मैं सिर्फ ठीक हूँ। ठीक है, अच्छा ये आप देखिएगा कि हमदे अल्लाह आपका भला करे। अच्छा मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं अगर आपके साथ ऐसी गुफ्तगू करता हूँ ना होम मिनिस्टर के हवाले से, इसका मतलब ये मत समझिएगा कि मैं बहुत ही मजलूम हूँ, मैं वाकई बड़ा मजलूम हूँ। जी बच्चों, तो आपने ये बिल्कुल सोचना नहीं है, यकीन कर लेना नहीं कि मैं बड़ा मजलूम हूँ, ऐसा नहीं है। और मैं जनाब डरता हूँ घर में ऊंची बोलने से भी, और जनाब अल्लाह तो सर ऐसे ना करे, हमारे किसी दिन फिर बिहाइंड द सीन अपलोड कर देना, अल्लाह तुहाडा भला करे। ये जनाब हमने जो आज तक जिंदगी गुजारी है उसमें यही देखा है कि कसूर किसी का भी हो, कसूर हमेशा शोहर का ही निकलता है। तो जनाब ये भी हमारी ज़िंदगी का एक दिलचस्प पहलू है, एक बेहतरीन मोड़ है कि हमने सारी ज़िंदगी अपनी बीवी को शिकस्त नहीं दी और ख़ुद को फतह नहीं दी। हमने बड़ी कोशिश की है लेकिन माशाल्लाह से हमारे मिनिस्टर साहब ने कभी इतना हमारी जुर्रत होने ही नहीं। ठीक है, तो सर आप कैसे बना रहे हैं ये सिनेरियो, आपको हंसी नहीं आ रही? अच्छा मुझे तो खैर हंसी नहीं आती, वो मुझे वो अजाब है ना कि हंसी आती है हजरत इंसान पर कि पहले बद तो खुद करे और लानत करे शैतान पर। हाँ फिर दोबारा से सुनाता हूँ आपको कि हंसी आती है मुझे हजरत इंसान पर, फेले बद तो खुद करे और लानत करे शैतान पर। तो जनाब मन गुजारिश ये है कि हम ठहरे खताकार, बे है वल्ला की ज़ात है और इस दुनिया में इस कायनात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारिक वसल्लम ही एक मुकम्मल हस्ती है, उनके अलावा तमाम जो हम इंसान हैं वो खताकार हैं और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारिक वसल्लम की अक़दस ज़ात जो है वही एक मुकम्मल, एक कामिल, एक जामिया, एक रहबर, एक रहनुमा, एक लीडर, एक रोल मॉडल, एक बस जो भी मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपकी शान में कुछ भी बयान कर सकूं, इस ज़ुबान की औकात इतनी नहीं है कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तारीफ़ है या जो तौसीफ़ है वो बयान कर सके। बस अल्लाह से ये दुआ है कि अल्लाह ताला खातिमा बिल ईमान फरमाए और हम सब को इस बात की तौफीक दे कि हम लोगों के साथ भलाई के मामलात करें और जनाब अल्लाह तुहाडा भला करे। आमीन। अच्छा अब आप देख रहे हैं, मैंने आपको अभी एंड पे जाके बताना है, भावे तुसी मेरी वीडियो स्किप कर दी,
मुझे पता है भाई, आप मैंने देख लिया ना, मुझे मुझे अब बड़ा मेरा दिल दुखता है यार कि मैं जिन बच्चों के लिए ये सब कर रहा हूँ वो क्या करते हैं, मेरे ही वीडियो के उसी से रिलेटेड सवालात करते हैं। मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ, तुसी मैंने ही पै गए हो यार, इतनी ज्यादती है ना बच्चे। तो ये देखे हमारी अरिबा जो है वो हंस रही है। अभी हम अरिबा से भी गुजारिश करेंगे कि वो अपने चैनल की कोई मालूमात दें। हमारे जो प्रोड्यूसर साहब है ना, अनकरीब उन्होंने जनाब छा जाना है, ये मैं आपको बता दूँ। अच्छा जनाब, अल्लाह सर मैं जब आपका। वीडियो बनाने का सोचती हूँ या आपकी तबीयत खराब हो जाती है या मेरी। अच्छा यानी चलो तुसी यानी करो वीडियो बना के तुसी तबीयत तू दसना के असी चैनल भी बना रही है, पहले दस दियो तो ना मेरी तबीयत तू पता लगे ना तुहाडी, चुप करके बस बना के ना ते काम पा दियो। इंशाल्लाह अच्छा, ये जना बाहर वो आलू ले, मटर ले, वो भिंडी ले, पता नहीं क्या क्या कुछ ले। तो हम जनाब उनके लिए कुछ नहीं कर सकते, हम सिर्फ उनके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनकी कमाई में बरकत डाले। दरवाज़ा बंद करने की ज़रूरत नहीं है, रहने दें, हम भी इसी वो जो है माहौल में हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि मेरे जो मेहनत कश तबका है उसकी आवाज़ जो है तकरीबन ऑल ओवर द वर्ल्ड मेरे चैनल से किसी तरीके से तो जा ही रही है ना। तो ये मेरी कंट्री का साफ फीलिंग है कि यहाँ के लोग कितने मेहनती हैं और कितने ज़्यादा शफाकश हैं, कितने ज़्यादा दयादार हैं। मेरा जिक्र नहीं करना पाए, मैं बड़ा बुरी दे थले लगा यानी। ठीक है, ताड़ी मेहरबानी। ए मतलब लोग अक्सर कहते हैं कि यार इंज हो नहीं सकता, लेकिन पाइन मैं की करा, बंदना मैं भी नहीं हाँ, लेकिन फिर बुढ़ी के सामने बंदना पै जाता। अच्छा, 5 मिनट की जो खुशगवार लाइफ होती है ना घर की, जब आप घर में होते हैं, तो उसका बेहतरीन हाल ये है कि अगर कप टूट गया है ना बेगम से, तो कसूर कप का है बेटा। बेगम का बेचारी का क्या कसूर है जब उसने तोड़ दी। इसलिए आपने कभी कप को, बेगम को दोष नहीं देना कि आपने कब तोड़ा है। ठीक है, और अल्लाह तुहाडा भला करे, आमीन। अच्छा अच्छा, ये पीछे से आवाज़ आई है। अच्छा, आप देख रहे हैं मैं फीलिंग कैसे। आज मैंने आपको एक अमेजिंग ट्रिक दे ही देना है, वैसे वीडियो चाहे 1 घंटे की हो जाए, लेकिन देखिए मैं काम मैनुअली कर रहा हूँ, मैं आपका टाइम नहीं ले रहा, मैं आपको तरीका दिखा रहा हूँ और ये कि आपने ये कैसे एक अमेजिंग टेक्निक पे काम कर रहे हैं। ओके, आप इस दौरान मेरे साथ रहिए। और रंग पतला हो गया जी थोड़ा सा इसमें। अच्छा, मैं साथ साथ ना अभी पैलेट भी मैं अपनी ना आपसे शेयर करूँगा कि पैलेट भी बेचारी वो उस पर ना कलर ही कलर लगे हुए हैं, और अब उस पर बड़ी दीदा दिलेरी से काम कर रहे हैं जनाब। अल्लाह आपका भला करे, आमीन। अच्छा, जो बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके जो है स्कूल या तो खुल गए हैं या खुलने वाले हैं, तो उन बच्चों से मेरी ये गुजारिश है कि वो अपने कॉलेजेस और स्कूल में ना हमेशा हेल्दी एनवायरनमेंट वो होता है जब आपको तफरीही माहौल मिलता है। ठीक है, इसलिए आप बहुत आपने यदि ज्यूरिंग द कोविड आपने घरों में रहे, बड़ी आप पे इसकी पाबंदियां थी कि जनाब सोशल डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग का अब भी बहुत ख्याल रखना है, और इसमें कतई तौर पे वो नहीं करना, क्योंकि इंशाअल्लाह बारी ताला हम जल्द ही इससे जो है निकल आएगी दुनिया इससे, इस पेंडेमिक से। बस थोड़ा सा इसके लिए हमें सब्र और इस्तकलाल की ज़रूरत है। अच्छा जनाब, ये देखिए अब हम यहाँ से चेंज करेंगे कलर। ठीक है,
यहाँ से हम कलर चेंज करेंगे और लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा तो जनाब अभी कुछ भी नहीं है कि मेरे पास कौन कौन से कलर है और मैं उन पर कैसे ये करूँ। राइटिंग तो आपके सामने है, बस आपको मैंने बता दिया है कि जब आपने ऐसा काम करना है ना तो आपने क्या करना है। अच्छा जी, एक सेकंड आप मुझे मेरे साथ रहिए, मैं ज़रा थोड़ा सा क्या करूँ, मेरा ख्याल है फिरोजी से ही है, फिरोजी से करते हैं। अच्छा जनाब चले ठीक है, अब ज़रा आप देखिएगा कि हमने कलर कर लिया चेंज। ठीक है, ये हमारे पास जो कलर है, अच्छा इसमें सिर्फ आपने इस बात का ख्याल रखना है कि कहीं पर भी अल्फाज ना आपस में जुड़े, ओवरलैपिंग ज़रूर हो जाए, यदि आप अल्फाज के ऊपर से अल्फाज ज़रूर बना दें मगर अल्फाज तो आपस में जुड़े नहीं। ठीक है, एक तो आपने इस बात का ख्याल रखना है, दूसरा ये ख्याल रखना है कि अल्लाह आपका भला करे, आपने देखिए ना जैसे ओवरलैपिंग में कर रहा हूँ ना वैसे आपने भी। अच्छा, इसका आपके लिए सबसे बेहतरीन जो है ना हल वो ये है कि आप बहुत आराम से कंपोज करके तो इसको फिर जो है वो लिखे, और बहुत स्लोली लिखना पड़ेगा। ये बात आपने जहन में रखनी है कि आप देख लीजिए कि हालां मेरा एक पूरा तजुर्बा है और मुझे एक ज़िंदगी गुजरी है मुझे मेरी इस पर, तो इसके बावजूद भी मैं जो हूँ ना वो बहुत आराम आराम से लिख रहा हूँ। ठीक है, आपने भी जल्दबाजी नहीं करनी, ख़ास तौर से कैलीग्राफी करते हुए तो बहुत ज़्यादा तहम्मुल और बुर्दबारी, और अपना ख़ास तौर से जो काम होता है वो ये होता है कि आपको ऑर्नामेंट जो है तश्कीलात एरावे उनका बहुत ख्याल रखना होता है कि वो किसी तरह से ऐसा ना हो कि कोई एरावों में गलती हो जाए। अच्छा जनाब, इसके अलावा मुझे कहा जा रहा है कि जी खाना खा लें, क्योंकि ये मेरा खाने का टाइम है, तकरीबन 4 बज गए हैं दोपहर के और ये मेरे खाने का टाइम है कभी-कभी, लेकिन मैं खाना भी खा तो लूँ लेकिन आप सबसे बेहतर वो थोड़ा अभी हूँ ना टच, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अभी खाना ना खाऊं, लेकिन हमारी प्यारी बेटी लेके आ गई है छोटी कि जी खाना खा ले, ये मेरे लिए खुद से खाना लेके आती है और अल्लाह ताला इन सबको जजाए प्यार दे और अच्छे नसीब करे और दीन दुनिया के लिए बताए ता फरमाए। इंस्टाग्राम पे एक क्यूरी आई थी कि हम एक्रेलिक बेस्ड बैकग्राउंड पे एक्रेलिक से ही काम कर सकते हैं या ऑयल पेंट की अगर बैकग्राउंड है तो उस पे हम एक्रेलिक से काम कर सकते हैं। बिल्कुल, आप ऑयल की जो बैकग्राउंड बनी हुई होती है, जूम करो। अच्छा हमने ये आपको बताना है कि ऑयल बेस्ड पे आप एक्रेलिक से लिख सकते हैं और एक्रेलिक बेस पे भी आप ऑयल से लिख सकते हैं। ठीक है, बस फर्क ये है कि आपको जो है वो थोड़ा कलर को यूज़ करने का तरीका जो है वो प्रॉपर आना चाहिए। ठीक है, अच्छा ये मैं सिर्फ हरूफ तहजी के साथ फिलिंग कर रहा हूँ। ठीक है, ये आपने जहन में रखना, लिख मैं कुछ नहीं रहा हूँ। ठीक है ना,
फिर पता लगे सर ए चाहत केड़ी लिखी सी। ओ जान दियो पाकिस्तानियो, मेरे प्यारे पाकिस्तानियो, जीते रहो जीते रहो। सारे जो भी मेरे स्टूडेंट हैं ना, चाहे वो कहीं से भी हैं, वो मेरे लिए एक सरमाया है। तो जनाब अल्लाह आपका भला करे। अभी अब आपने, मैं इतनी देर से वो बना रहा हूँ ना, ये वीडियो दिख रहा हूँ आप सबके लिए, पता लगना है एंड दे उसके जनाब टाइम मिनट दी मेरी व्यू ड्यूरेशन होगी। खैर कोई बात नहीं, मैं अपना काम कर रहा हूँ, आप अपना करें। तो स्किप करें वीडियो को और लग जाओ लग जाओ, कोई बात नहीं ऐसी। अच्छा ये बस इसका तरीका कार सिर्फ ये है, आपको सिखाने का मकसद ये है कि आपको और ज़्यादा खूबसूरत काम जो है वो करना आ जाए। अभी तो मैंने इस, मैंने आपको बताया है सब बच्चों को कि अल्लाह ने मुझे इतना फ़न दिया है कि ज़िंदगी थोड़ी लगती है। जब मैं देखता हूँ कि ज़िंदगी कम है और अल्लाह ने मुझे इतना फ़न दिया है कि मैं क्या आपको बयान भी नहीं कर सकता। अच्छा जनाब अब आपने मुझे, मैं आप ये देख लीजिए कि कहीं पर भी जनाब ये नहीं कर रहा मैं कि अल्फाज को जो है वो किसी ऐसे तरीके से करूं कि उनकी जो सिमेट्री है वो ख़राब हो। ठीक है अब, अच्छा अगर आप बच्चों स्टूडेंट्स मुझे आप ये इस चीज़ की थोड़ी सी आज्ञा दे दें। जी सर। तो आज्ञा इजाज़त को कहते हैं ना प्रोड्यूसर साहब। अच्छा आप अगर मुझे थोड़ी सी आज्ञा दे दें ना तो मैं खाना खा ही लूँ, ताकि मुझे भूख भी सता रही है और भूख से ज़्यादा हमारी बेटी सता रही है क्योंकि खाना ठंडा हो रहा है। और मैंने किसी दिन आपसे अपना खाना शेयर करना है, आप देखिएगा मेरे खाने में कलवजी लाजमी होती है। ठीक है और ये मैं भी कहता ये माशाल्लाह मेरे जो बच्चे हैं या मेरे मिसेज है वो भी इस बात का ख्याल रखते हैं। सुबह मैं जब उठता हूँ तो मुझे सात दाने कलवजी के दिए जाते हैं और खाली पेट में कलवजी खाता हूँ। थैंक यू वेरी मच माई फैमिली मेम्बर्स, मेरे ससुर, मेरी बच्चियाँ जो है। अच्छा बच्चों मुझे काइंडली थोड़ा जी इजाज़त दे दो, मैं खाना खा लूं तो फिर इंशाल्लाह थोड़े ना मुलाकात होगी। अच्छा ये आप कहेंगे कि मैंने ओवरलैपिंग क्यों की है, ये मैं आपको बताता हूँ। ओवरलैपिंग आपने जब भी कर ली है कलर चेंज कर। ठीक है अच्छा ये हो गया है ज़्यादा लाइट। ठीक है ये, अच्छा जनाब ये हमने अब आपने ये देखे, मैं जल्दी जल्दी कोशिश करता हूँ कि ये मैं फिनिश कर दूँ ताकि आपको ज़्यादा देर ना इसमें वो लगे, मुझे अंदाज़ा है। लेकिन देखे हमारे काम में वक्त तो लग ही जाता है। अच्छा अच्छा जनाब ये देखिए ये अरीबा मुझे आवाज़ें दे रही है बाहर से और उन्हें पता ही नहीं कि मैं अब बाहर खड़े होके हंस रही है जनाब। और
ये सारी शरारतें जो है ना साथ साथ ही चलती हैं बच्चों की। अच्छा जी, मैं भी आपसे अपनी जो पैलेट है ना वो भी शेयर करूँगा कि मैंने पैलेट में। अच्छा जी, सर अजान का टाइम होने वाला है मेरा। अच्छा कोई बात नहीं, बस वो हम तो काम कर रहे हैं, जब अजान होगी तो हम इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जनाब, अच्छा आपके सारे स्टूडेंट्स सर कहते हैं ना, मुझे भी आते तो होंगे। मुझे तो लगता है किसी दिन घर आड़ी भी ना कहने सर, सर लेकिन उन्हें जनों कहना उन्हें कहना सरासर, नहीं सरसरी उन्हें कहना सरासर। तो जनाब चलो कहते रहेगी ना, सर इसे बंदे सर ते कह रहेगी ना। अच्छा सर मेरा काम ये फिनिश हो गया ऑलमोस्ट, देखते पहले कौन करता है। अच्छा नहीं वो मेरा तो इसमें ना बहुत ही ज्यादा, अल्लाह आपका भला करे, होम्योपैथिक जो स्लो है और इसमें मैं किसी किस्म की जल्दबाजी कर नहीं सकता, मैं कर सकती हूँ, मैं तो कह रही हूँ क्योंकि ये एक आर्ट है और एग्जैक्टली। आर्ट में आपके पास कोई गुंजाइश नहीं होती कि आप अच्छा जी, यहाँ पर आप अच्छा जी हम ऐसा करते हैं कि कुछ जो एंड पे आपसे हम इसका शेयर करेंगे कि जनाब हमने इसमें कितने कलर्स यूज़ किए। अच्छा मज़े की बात है कि यहाँ पर हमारे जो एरिया है इसमें वो जो बहुत ज़्यादा कमर्शियल एरिया भी नहीं है, ये डोमेस्टिक है आप इसमें यानी, लेकिन डोमेस्टिक होने की वजह से सबसे ज़्यादा फोकस जो होता है ना वो ठेले वालों का, रेड़ी वालों का, या जो ट्रैफिक ट्रैफिक भी है लेकिन वो बहुत ज़्यादा रहता है। बहर हाल अब हम दे। अच्छा जी, अच्छा इसमें आपने एक बात और की है कि मैंने हरूफ़े तहजी भी नामुकम्मल ही लिख रहा हूँ, यानी हरूफ़े तहजी भी पूरे पूरे नहीं है। ठीक है, बस आपने इसी बात को महफूज रखना है और इंशाल्लाह अच्छा यहाँ पर आपने ये कैलीग्राफी करते हुए जो पैलेट है ये काम करते हुए एक बात आपने जहन में रखनी कि अलहदा से कलर खोल लेने हैं और थोड़ा थोड़ा कलर जो है वो कहीं कहीं से उठा के आपने उसमें एक जो आर्ट क्लिक है वो देते रहना है। ठीक है,
अच्छा जी, तो हमने आज, मैं अभी इंशाल्लाह ना इसे थोड़ा स्पीडी कर लूँगा, ताकि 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 अच्छा। बेटा ये मुझे ज़रा दे दीजिए, मेरा पानी वाला बाउल, थोड़ा सा मैं कलर मेरा ठीक हो रहा है, मैं उसमें थोड़ा पानी डालूँ। अच्छा जनाब, माशाल्लाह लाहौर का मौसम जो है वो काफ़ी अब बदल गया है, तो इंशाल्लाह उम्मीद तो यही है। वो जो है ना अगले कुछ दिनों में पंखों का जो है वो सिलसिला शुरू हो जाएगा, क्योंकि जिस हिसाब से गर्मी आ रही है ना, उस हिसाब से ये मुझे एहसास हो रहा है कि शायद 1 से 2 हफ्ते के अंदर लाहौर में पंखों का जो है वो सीज़न आ जाए। और जनाब आलिया आली, अपने अच्छा जी, अच्छा जी, अब आप ये देखिएगा कि हमने, अच्छा आप जितना मर्ज़ी कहते रहे ना, जब आपका स्टूडियो और आपके रेजिडेंस में सिर्फ एक फ्लोर का डिस्टेंस हो, तो आप जितना मर्ज़ी अपने होम मिनिस्टर से कह दें कि भाई बराए मेहरबानी वीडियोग्राफी हो रही है, तो आप सर अपना माइक थोड़ा स्लो कर लें, तो वो जना होता नहीं है, उनसे आदत नहीं रहती ना, जब इतनी ज़िंदगी साथ बीत जाए तो आहिस्ता बोलने की आदत रहती नहीं, तो ठीक है, लेकिन मुझे तो खैर है, खैर है बस, फिर ये आप देख लीजिए कि मैंने यहाँ से कलर जो है ये आपको, इसकी अभी और बहुत सी टेक्निक्स इंशाल्लाह मैं आपसे जो है वो शेयर करूँगा, बस आपने मेरे साथ रहना है, और मुझे अपना जो कीमती आरा है उससे ज़रूर नवाजते रहना है। ठीक है जनाब, अब ये देखेंगे कि अच्छा जी, अच्छा अब से कुछ देर बाद मेरी क्लास भी शुरू हो जाएगी, और जनाब फिर मैं, अगले कुछ ही लम्हात में हम अपना जो ये काम है,
इंशाल्लाह वो कर लेंगे फिनिश और फिर आपसे इसके बारे में कुछ गपशप करेंगे। अच्छा जी, अच्छा जनाब, अच्छा जनाब, अच्छा जी, अब आपने यहाँ पर अल्लाह आपका भला करे, अच्छा जी, ये तो हुआ हमारा आज का जो इसमें है। अच्छा अच्छा, मैं आपसे जल्दी सा से अजान शुरू होने वाली है। ये है मेरी कलर पैलेट, ये है पैथलो ग्रीन में वाइट डाल के, पहले मैंने ये लिखा है ठीक है, पैथलो ग्रीन में वाइट डाल के, उसके बाद फ्रोजी एमरल्ड ग्रीन और वाइट, ये देखिए वाइट फ्रोजी और एमरल्ड ग्रीन, इस पे मैंने ये दायरा लिखा ठीक है। और ब्रश मैंने काटे हुए अपने खुद से, ये देखिए ये कटा हुआ ब्रश है, थोड़ा सा ब्लेड के साथ, एक पहले मोटा ब्रश था और ये छोटा है ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया है, अब आपने इसका जो है मुझे फीडबैक भी देना है और मुझे बताना है कि आपने कितना सीखा है इससे ठीक है जनाब। इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि आपके लिए अपना बेस्ट सर्व करूँ, लेकिन तुसी भी बेस्ट सर्व ना करो, सिर्फ मेरी वीडियो पूरी देख लिया करो, थोड़ी मेहरबानी ठीक है जनाब। अच्छा जी, अजान तकरीबन अभी बस शुरू होने वाली है और हम बस अजान से पहले पहले इसको जी जनाब, ये हमारे स्टूडियो का दिलकश माहौल जहाँ पर हर तरह से हमने मिक्स मीडिया रखा हुआ है ना, हम किसी एक मीडिया पे काम नहीं करते, सॉरी हमारा बड़ा दिलकश स्टाइल है, हम नहीं देखते कि कहाँ पे हमने क्या करना है। अच्छा, मैंने आपसे पैलेट शेयर कर दी है, अब आपने अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देना है, और यह मेरा फीडबैक भी आ गया जी ठीक है। और ये मेरे हाथ लगा और स्विच हो गया ऑफ। ले बच्चों, ये थी कलर पैलेट ओके। अच्छा, इस पर आप एक काम कर सकते हैं, वैसे वो मैं आपसे अभी ये हल्का सा जिक्र कर दूं कि इसको आप थोड़ा थोड़ा यहाँ से इसी कलर से लाइट कर दें, ताकि दायरों में थोड़ा सा ये देखिए ठीक है, ये यहाँ पर ठीक है। चले बेटा ओके, फिर अजान शुरू होगी ठीक है।
अल्लाह हाफिज़।